दोस्तों, अमेरिका में गर्लफ्रेंड को खुश करने के लिए अलग ही चीज बनाने की नियम है। यह लड़का भी अपनी गर्लफ्रेंड के लिए बनाना शुरू करता है और फिर बड़े से तावे पर सीधे वाले नूडल डालता है, उसे पूरे तावे पर फैला देता है और उसके साथ टमाटर और मूली को डालता है, जिसके बाद उसमें पानी डाल के उसे थोड़ा फ्राई करता है, फिर टमाटो सॉस डालता है। अब दोस्तों, कुछ ऐसा बन के तैयार हो जाता है जिससे इसकी गर्लफ्रेंड बहुत खुश होती है। उससे पहले अगर आपकी भी कोई गर्लफ्रेंड थी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और डिश बन के तैयार हो जाती है जिसे हम गर्लफ्रेंड नूडल कहते हैं।